लोगों को शादियां करते देखती हूँ तो मेरा भी मन करता है कि मैं भी शादी कर लूँ, बढ़िया ट्रेंडिंग लहंगा पहनूँ, ट्रेंडिंग चूड़ा पहनूँ, अच्छी अच्छी सी ज्वेलरी पहनूँ, सुंदर सुंदर सा। कौन सा मेकअप होता है, HD। आजकल मेकअप भी HD होते हैं, मेरे को अभी पता चला, अपने टाइम पर किया नहीं था ना इसलिए। तो मेरा भी मन करता है मैं भी HD में मेकअप करवाऊँ। लेकिन फिर पीछे से औलाद की चिल्लपों की आवाज़ सुन के आती है, मुझे याद आता है कि मेरी तो शादी हो चुकी है और वाट भी लग गई है अच्छे से। तो छोड़ो, एक ही बहुत है।